किसान भाईयों मैं लौकुस पाल आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल यलके पाल खेती भारी में किसान भाईयों आज की वीडियो में हम गेहों की फसल में पाला पानी लगाते समय उन खास तीन चीजों के प्रयोग के बारे में बात करेंगे जिनका प्रयोग हर किसान भाईय को करना चाहिए क्योंकि इसका प्रयोग अगर पाला पानी लगाते समय करते हैं तो एक बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलता है किसान भाईयों गेहों में पाला पानी लगाते समय सही खात का प्रयोग नहीं कर पाते हैं किसान भाई जिससे गेहों की फसल सुरुवात से ही कमजोरट रह जाती है पौदों का ग्रोठ ठिक से नहीं हो पाता है पौदों में फुटाओ कलों की संख्या बहुत कम निकलते हैं जिससे हमें गेहों की खेती में काफी नुक्सान उठाना पड़ता है तो चलिए वीडियो क किसान भाईयों गेहों में पाला पानी गेहों पवाई के ठीक 25 दिन के बाद लगा सकते हैं, किसान भाईयों गेहों में पाली से चाहिए आप अपने खेत की मिठी के अनुसार लगाएं ध्यान रखें, खेत में दरारे नहीं पढ़ना सहिए, जब खेत में गेहूं का अच्छे से पूरी तरह जमाव हो जाता है, उस समय गेहूं में पहली से चाई आप कर सकते हैं, पहली से चाई पर सबसे ज़्यादा जरूरत यूरिया खात की पढ़ती है, इसलिए आपको यूर हावार में सबसे जयदा नैट्रोजन किया सकता पढ़ती है, इसलिए पहली से चाहिए के बाद यूरिया का प्रियोग करना चाहिए, प्रती एक अड़ी से 40 किलोग्राम यूरिया का प्रियोग आप कर सकते हैं, खिसान भाईयों, यूरिया के साथ जो दूसरी चीज है, वो आपके खेत में जिंक कमी पाई गई तो आप देखेंगी कि पोधों का विकाज जो होता है वो पूरी तरह से रुख जाता है और तो और पत्यों में पीला पनाने लगता है जिससे पोधे कमजोर होने लगते हैं जिंक सलफेट का 6-8 किलोगराम प्रति एकड के ही साथ से यूर किसान भाई गेहों की बुगाई के समय केवल अनपीके या डिएपी का प्रयोग करते हैं प्रता हैं में प्रतास का प्रयोग नहीं करते हैं वो लोग पहली सिचाई के वक्त प्रतास का प्रयोग कर सकते हैं पत्ति एकड 20-22 किलोगराम प्रतास आप दे सकते हैं किसान भाई अच्छा और सरल होता है किसान भाईयों इन तीन चीजों को देने के बाद आपके फजल की ग्रोध बढ़ेगी पौधे हरा भरा रहेंगे ज्यादा ज्यादा कर लोकों से को फुटाव होगा किसान भाईयों जनकारी कैसी लेगी कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पशंद आए तो वीडियो को लाइक सेयर और सब्सक्राइब जरू करें किसान भाईयों अगर चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए हरार महां दें करेंगो